चला जा बे, आना तैयार है। लड़की कहती है यह कौन है? तभी लड़का कहता है अपनी जीएफ से तुम्हें हम दोनों के साथ सब कुछ करना होगा, वरना मैं तुम्हारी वीडियो वायरल कर दूंगा। तभी इसका दोस्त लड़की को रूम में लेकर चला आता है और बीएफ बैठकर फोन चला रहा होता है। तभी अचानक से वहां पुलिस आ जाती है। लड़की भी रूम से आ जाती है। बहुत मेहनत कर रही है, तो अभी इस लड़की की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर। और लड़की ने फोन करके पुलिस को सब पहले ही बता दिया था। तभी लड़की पुलिस वाले से कहती है, सर इन दोनों को ले जाओ और जेल में डाल दीजिए।